अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि किस तरह इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को डाउनलोड, इंस्टॉल और रजिस्टर कर सकते हैं। आइए सबसे पहले वेबसाइट को ओपन करते हैं। वेबसाइट का नाम है www.arshadabbasi.com। जैसे ही वेबसाइट ओपन होगी, यहाँ पे हम जाएंगे डाउनलोडर्स में। डाउनलोडर्स को क्लिक करते हैं। उसके बाद हम खोलेंगे इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर 6.25 वर्जन। इसको क्लिक करते हैं। पोस्ट की लास्ट में आपको दिखाई देगा, ये है इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर के वर्जन्स। जो अब अपडेटेड वर्जन चल रहा है वो बिल्ड 10 है। इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर 6.25 का बिल्ड नंबर 10। इसको हम क्लिक करेंगे और यहाँ से डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे डाउनलोड को क्लिक करना है और हमारी ये फाइल डाउनलोड होगी। इसको मिनिमाइज करेंगे। जब ये डाउनलोड कंप्लीट होगी तो हम इस फाइल को एक्सट्रैक्ट करेंगे। एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपके सिस्टम में विनज़र का सॉफ्टवेयर होना ज़रूरी है। आइए हम देखते हैं कि डाउनलोड मैनेजर कैसे इंस्टॉल किया जाता है। सबसे पहले हम वहाँ जाएंगे जहाँ पे हमने अपना सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है। इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर बिल्ड 10। हम इसको राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट टू arshadabbasi.com के फोल्डर में करेंगे। और ये फाइल एक्सट्रैक्ट हो गई। अब यहाँ पे हमारी फाइल पड़ी हुई है। सबसे पहले यहाँ से मैं इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को एक्सेप्ट करूँगा क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। ID में 625 बिल्ड 10 को डबल क्लिक करना है। यस, ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट, यहाँ पे अनचेक कर दें या चेक कर दें, आपकी मर्ज़ी है। डेस्कटॉप पे नेक्स्ट नेक्स्ट, और ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है। जैसे ही सॉफ्टवेयर कंप्लीट इंस्टॉल होगा तो फिनिश का ऑप्शन आएगा। हम फिनिश को क्लिक करेंगे और ये हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया। अब हम वहीं जाएंगे जहाँ पे हमने अपना सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया था। यहाँ पे आएंगे क्रिक के फोल्डर में। क्रिक के फोल्डर में आके यहाँ से हम ID मेन फाइल को कॉपी करेंगे और हम वहाँ जाएंगे जहाँ पे हमारे इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर इंस्टॉल हुआ पड़ा है। सी ड्राइव में आके प्रोग्राम फाइल्स में
इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर के फोल्डर में यहाँ पे आके पेस्ट करना है। रिप्लेस द फाइल एज डेस्टिनेशन, यस इसको क्लिक करना है। कंटिन्यू। ये कॉपी हो गया। इसके बाद हम रजिस्टर रीड मी फाइल को क्लिक करना है और इसको यस करना है। यस। ओके। ये हमारा इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर फुली रजिस्टर्ड हो गया। आइए हम देखते हैं कि वाकई ये सॉफ्ट आईडीएम हमारा रजिस्टर्ड हुआ भी है कि नहीं। क्लिक। यस। इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर वर्जन 6.25 बिल्ड 10। चेक फॉर अपडेट। नो एनी अपडेट। ये हमारा था इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर का तरीका कि कैसे इंस्टॉल किया जाता है और कैसे डाउनलोड करके उसको रजिस्टर किया जाता है। अगले ट्यूटोरियल के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।